तो गाइज़ अभी मैंने इस बाइक में एग्जॉस्ट चेंज कराया और इसमें लगा है ओरिजिनल एससी प्रोजेक्ट का एग्जॉस्ट शॉर्ट केन। और ये बाइक हो चुकी है बहुत लाउड। तो अब मैं आपको इसकी बाइक की आवाज़ सुनाता हूँ ज़रा चालू करके। भाई ये कितनी बेसी आवाज़ आ रही है इसमें।